نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی خصلتوں اور اس کی صفات کے بارے میں بات چل رہی ہے. جو حدیث مبارکہ کی جا رہی تھی اس کے راوی حضرت فضالہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجاہد وہ ہے جس نے اللہ کی طاعت اور عبادت میں اپنے نفس سے جہاد کیا. مجاہد کی تعریف بیان کی کہ مجاہد صرف وہی نہیں ہے کہ جو تلوار اٹھائے، جو دشمنان اسلام سے لڑے، یہ بھی مجاہد ہے جو اپنے نفس سے لڑنے والا ہے. اور دوسرے مہاجر کی تعریف بیان کی کہ مہاجر وہ ہے جس نے تمام چھوٹے اور بڑے گناہوں کو ترک کر دیا. تو اس پر بات چل رہی تھی کہ اللہ کی اطاعت اور اس کی عبادت کے لیے اپنے نفس سے جہاد کرنا، اپنے نفس سے لڑائی لڑنا، اس نفس کو شکست دینا. اب اس نفس کو شکست دینا کیا ہے؟ اس نفس کو شکست دینا اس کی خواہشات کو شکست دینا ہے، اس کی خواہشات کو پامال کرنا ہے. جب اس نفس میں گناہ کے تقاضے پیدا ہوں، اب اس وقت جہاں گناہ سے اپنے آپ کو بچانا فرض ہے، جیسے پہلے بھی میں عرض کر رہا تھا، اسی طرح سے اس کی مخالفت کرنا بھی ضروری ہے. یہ نہیں کہ گناہ کا خیال آیا اور گناہ کر گزرا، بلکہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب انسان کے نفس میں شرارت ہو، میلانات ہو، تو اللہ تعالیٰ کے عذاب اور اس کی پکڑ کو سوچنا چاہیے. اس نفس کی شرارت کا علاج یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو سوچے، اس کی پکڑ کو سوچے کہ اگر میں نے یہ گناہ کیا، میں نے نافرمانی کی، میں نے بد زبانی کی، میں نے بد نظری کی، میں نے بد سمعی کی، میں نے کسی کو ہاتھ سے تکلیف پہنچائی، کسی کا میں نے حق مارا، کسی سے حسد کیا، بغض کیا، کینہ رکھا، کسی کی میں نے غیبت کی، کیا ہوگا؟ اللہ کے یہاں سوال ہوگا. اور سوال کا جواب میرے پاس نہیں ہوگا کہ گناہ کیوں کیا تھا، کوئی عذر نہیں ہوگا. گناہ کس لیے کرتا ہے؟ گناہ اپنے نفس کی چاہت کو پورا کرنے کے لیے کرتا ہے کہ اس گناہ سے نفس کو لذت اور مزہ آتا ہے. کس لیے گناہ کرتا ہے؟ تو جب اپنے نفس سے آدمی مکالمہ کرتا ہے، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اللہ کو جواب دینا ہے، اللہ کو تو جواب کیسے دے گا؟ اور اگر جواب نہیں دے سکا تو کیا ہوگا؟ سزا ہوگی. اور وہ سزا کیسی سزا ہے؟ کہ اس سزا کا انسان تحمل نہیں کر سکتا، اس سزا کو برداشت نہیں کر سکتا. وہ سزا ایسی سزا ہے کہ یہ دنیا کی جو آگ ہے نا، اس جہنم کی آگ سے 70 درجے یہ کم ہے، یعنی 69 درجے کم کر کے اس آگ کو جو ہے دنیا میں بھیجا گیا ہے، اور وہ اس سے 69 درجے زیادہ ہے. اب جو 70 درجے ہو اس سے بڑھ کر، بھلا دنیا کی آگ تو ایک لمحے کے لیے برداشت کر نہیں سکتا. اور پھر انسان تو اتنا ضعیف البنیان ہے، اتنا کمزور ہے، اس سے تو سر کا درد بھی برداشت نہیں ہوتا، اس سے تو بخار بھی برداشت نہیں ہوتا،
जरा कान में दर्द हो जाए तो बर्दाश्त नहीं होता, दांत में दर्द हो जाए तो बर्दाश्त नहीं होता, हाय वाय करने लगता है, शोर मचाने लगता है, तो फिर उस कब्र के अजाब को कैसे बर्दाश्त करेगा, हशर के अजाब को कैसे बर्दाश्त करेगा और जहन्नुम के अजाब को कैसे बर्दाश्त करेगा? क्योंकि गुनाह की जो लज्जत है वो वक्ती लज्जत है, लेकिन उसके बाद जो उसकी तकलीफ है वो हमेशा हमेशा की तकलीफ है। मौत के वक्त से वो तकलीफ शुरू हो जाती है। अगर अल्लाह मोहलत देता है, ढील देता है, इसका ये मतलब नहीं कि सजा मिलने वाली नहीं है, ये सजा तो मिलेगी। अल्लाह तो इसलिए ढील दे रहा है कि शायद ये तौबा कर ले, शायद ये रुजू कर ले, तो इसको माफ कर दिया जाए। वही आफ़ुन कसीर उनकी शान है, लेकिन ये समझता है कि कोई पकड़ नहीं, कोई सजा नहीं, बस जैसी जिंदगी गुजर रही है गुजारते रहो। तो फिर कब्र का अजाब है, मौत के खराब होने का खदशा है। अगर कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जान ने हर जी ने मौत का जायका चखना है। ज़ाइक़तुल मौत फरमाया, जायका, और जायका अच्छा भी होता है, जायका बुरा भी होता है। वाकयात में आता है कि बनी इसराइल के आबिदीन की एक जमात थी, कब्रिस्तान से गुजर रही थी, तो उन्होंने कहा कि भाई हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह कब्र से किसी मुर्दे को जिंदा कर दे, बाहर निकाल दे, और हम उससे मौत की कैफियत पूछें कि मौत की कैफियत कैसी होती है, क्योंकि मौत की सख्ती बड़ी सख्ती है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक कैफियत थी कि पानी का प्याला पास था, आप बार बार पानी के प्याले में हाथ डालते थे और उसे चेहरे पर मलते थे और फरमाते थे कि या अल्लाह मौत की सख्ती को मेरे लिए आसान करना, मौत की सख्ती को मेरे लिए आसान करना, मामूली सख्ती नहीं है। तो उन्होंने कहा कि कोई मुर्दा जिंदा हो, अल्लाह से दुआ करते हैं। दुआ की, एक कब्र से मुर्दा बाहर आया, तो इन्होंने कहा कि भाई हमें जरा मौत की कैफियत तो बताओ कि मौत की कैफियत कैसी है। ना कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जान ने हर जी ने मौत का जायका चखना है, और वो जायका अच्छा भी है, वो बुरा भी है, वो मीठा भी है, वो कड़वा भी है। तो मुर्दा जो बाहर निकला कब्र से, उसने कहा कि मेरे इंतकाल को 50 बरस हो चुके हैं, लेकिन मौत की जो तलखी है अब तक मेरे हलक से नहीं गई, उसकी जो तलखी है, कड़वाहट है, अब तक वो मेरे हलक से नहीं गई, 50 बरस मेरे इंतकाल को हो चुके हैं। मौत की सख्ती ऐसी सख्ती होती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुजीदा नबी हैं। बाद इंतकाल के अल्लाह ने पूछा कि मूसा तुमने मौत को कैसे पाया? अब नबी की मौत तो कितनी आसान होगी, लेकिन फरमाते हैं कि या अल्लाह मैंने मौत को ऐसा पाया कि जैसे कोई जिंदा चिड़िया हो, जिंदा परिंदा हो, और उसे तवे पे भूना जाता हो, ना उसकी जान निकलती हो ना उसे उड़ने दिया जाता हो, मैंने मौत को ऐसा पाया, यानी मौत की सख्ती को ऐसा पाया। या कहा कि मैंने मौत की सख्ती को ऐसा पाया कि किसी जिंदा बकरी की खाल को अगर उतारा जाए तो कितनी उसे तकलीफ होगी। फरमाया कि मैंने मौत की सख्ती को ऐसा पाया। तो मौत की सख्ती बड़ी सख्ती है। तो अपने नफ्स से मुकालमा करना चाहिए कि अगर तूने गुनाह किया, अरे तेरी मौत खराब हो जाएगी, तेरी कब्र खराब होगी, तेरा हशर खराब होगा। हदीस में आता है ना कि इंसान की जो कब्र है उसके आमाल का संदूक है। जो दुनिया में ये अमल कर रहा है उस कब्र के संदूक के अंदर वो जमा कर रहा है। अब जो कुछ जमा किया है उसी से तो वास्ता पढ़ने वाला है। अगर कुछ नेकियों का जखीरा किया है तो जाहिर है वो नेकियां उस कब्र में अच्छे साथी की सूरत में इसके साथ होंगी, वो नेकियां इसका दिल बहलाने वाली होंगी, कब्र को रोशन करने वाली होंगी, कब्र को कुशादा करने वाली होंगी। और अगर उस कब्र के गड़े में बजाय नेकियों के गुनाहों को जमा किया है, अल्लाह की नाफरमानी के साथ जिंदगी गुजारी है, तो फिर वो कब्र बुरी कब्र होगी, वो तंगो तारीख भी होगी, वो अंधेरे का घर होगी, वो तंगो तारीख होगी,
और वो जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा होगी, जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा। इसलिए हदीस में आता है ना कि मोमिन की जो कब्र है वो जन्नत के बागों में से बाग भी है, दोजख के गढ़ों में से गढ़ा भी है। तो अल्लाह की नाफरमानी करते हुए ये सोचना चाहिए कि मेरी कब्र में मेरा अंजाम क्या होगा। अब तो दुनिया में सोचता है ना कि चलो बाप है, भाई है, रिश्तेदार है, दोस्त है, कर लो जो करना, कोई तो बचा लेगा, कोई तो मदद को आ जाएगा। लेकिन कब्र में मदद को कौन आएगा? जब कब्र के गढ़े में लिटा दिया जाएगा सब छोड़कर आ जाएंगे, फिर वहां तेरे साथ क्या चीज होगी? सिवाय नेकी के कोई अच्छा साथी वहां पे नहीं होगा। इसलिए कि अल्लाह वाले फरमाते हैं ना कि मैंने दुनिया में देखा कि हर आदमी का कोई ना कोई महबूब होता है, जिस चीज से वो मोहब्बत करता है, जिसको चाहता है। और फिर मैंने ये भी देखा कि ये तो दुनिया से चला जाता है, इसका महबूब पीछे रह जाता है। अब महबूब क्या है? इसका माल इसका महबूब है, इसकी बीवी इसका महबूब है, इसका मकान इसका महबूब है, इसकी जायदाद ये सब इसका महबूब है ना, औलाद। तो जो महबूब है वो तो पीछे रह गया, खुद आगे चला गया। अल्लाह वाले बड़ी गहरी निगाह रखते हैं, इबरत की निगाह से चीजों को देखते हैं और उससे नसीहत हासिल करते हैं। फरमाने लगे कि जब मैंने ये देखा कि इसका महबूब दुनिया में रह जाता है, ये आगे चला जाता है, तो मैंने नेकी को अपना महबूब बना लिया। अल्लाह हमें भी तौफीक दे दे। मैंने नेकी को अपना महबूब बना लिया कि जब मैं दुनिया से जाऊं तो मेरा महबूब पीछे ना रह जाए, मेरा महबूब भी मेरे साथ कब्र में जाए। तो हकीकत यही है। तो उस कब्र के गढ़े को सोचना चाहिए, अपने आप से मुकालमा तो करना चाहिए ना कि भाई तू गुनाह तो कर रहा है, अपने नफ्स की ख्वाहिश की पैरवी तो कर रहा है, लज्जात और शहवात के ताबे जिंदगी तो गुजार रहा है, अरे अंजाम को सोच, अंजाम क्या होगा? हमेशा ऐसा नहीं रहेगा, हमेशा ऐसा नहीं रहेगा। ये माल और दौलत, ये ऐश और इशरत सब छूटने वाला है, अनकरीब छूटने वाला है। ये दुनिया के अंदर आगे बड़ा रहने का तसव्वुर, बाला रहने का तसव्वुर, और साहब ने फरमाया ना यही तुझको दुन है, रहूं सबसे बाला, क्योंकि जैसा दुनिया में मैं हूं ऐसा कोई ना हो, जो मेरा मायार हो, किसी का ऐसा मायार ना हो। तो जरा आखिरत के मायार को भी सोचना चाहिए, ऐसा ना हो कि दुनिया की बुलंदी के साथ आखिरत की पस्ती का शिकार हो जाए, दुनिया की इज्जत मिल जाए आखिरत की जिल्लत का शिकार हो जाए। तो कभी उसके बारे में भी तो सोचना चाहिए ना कि यही तुझको दुन है, रहूं सबसे बाला, हो जीनत निराली, हो फैशन निराला, बस जैसा मेरा फैशन हो, जैसे मेरी जिंदगी हो, जैसा मेरा लाइफ स्टाइल हो, जो मेरा जिंदगी का स्टेटस हो, किसी का ऐसा ना हो। जीनत निराली, हो फैशन निराला, और ये जिया करता है क्या यूं ही मरने वाला, कि जिसको मरना हो अल्लाह के सामने पेश होना हो, जिसे अपनी जिंदगी का हिसाब देना हो, भला क्या वो ऐसे जिया करता है? क्या मतलब, क्या वो गफलत के साथ जीता है? अरे दुनिया में गाफिल तो काफिर है, ईमान वाला गाफिल नहीं हो सकता। तो जिया करता है क्या यूं ही मरने वाला, तुझे हुस्न जाहिर ने धोखे में डाला। ये दुनिया की चमक दमक, ये दुनिया की मातियत, किसने तुझे धोखे में डाला? एक दिन मरना है, आखिर मौत है, कर ले जो करना है, आखिर मौत है। और अल्लाह वाले अपने आप से मुकालमा करते हैं, मैलानात उनके अंदर भी होते हैं, तकाजे उनके अंदर भी पैदा होते हैं, लेकिन अपने नफ्स से वो मुकालमा करते हैं, नफ्स की ख्वाहिश पर गालिब आ जाते हैं, नफ्स पर अल्लाह की ख्वाहिश को गालिब कर देते हैं। ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के महबूब खलीफा हैं, और अंग्रेज की हुकूमत के डिप्टी कलेक्टर थे, और डिप्टी कलेक्टर का ओहदा उस जमाने में इतना बड़ा था जैसे आज एक सूबे का गवर्नर होता है। लेकिन जब हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के दामन से वाबस्ता हुए तो फिर उस बड़ी नौकरी को छोड़ दिया, इस पर किसी पर जुल्म हो सकता है, किसी के साथ ज्यादती हो सकती है, मनसब तो बहुत बड़ा है,
तो अंग्रेज को दरखास्त दे दी। यानी दुनिया में ये तो मिसालें मौजूद हैं कि आदमी तरक्की लेना चाहता है और उससे बड़ा ओहदा लेना चाहता है, लेकिन ऐसी मिसालें मौजूद नहीं कहा जी मेरा यहां से तबादला कर दिया जाए। क्या चीज खौफ खुदा दिल में है, अल्लाह के सामने पेशी का डर दिल के अंदर है कि पेश होना है, हिसाब देना है। अगर जुल्म हो गया तो अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। कहा जी मुझे कोई किसी और जगह मेरा तबादला कर दिया जाए, अंग्रेज सरकार थी। कहा भाई जिस ग्रेड में आप हो, अगर आप 22 ग्रेड के अफसर हो तो इस ग्रेड की जॉब तो हमारे पास नहीं है, इसका कोई मुतबादिल हमारे पास नहीं है। हाँ इससे छोटे दर्जे की जॉब अगर जाते हो, 18 ग्रेड में जाना चाहते हो, तो डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स का ओहदा है वो आपको दे देते हैं। कहा जी वो मंजूर है, कबूल कर लिया, क्योंकि कहीं किसी पे अगर जुल्म हो गया तो अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। छोड़ दिया, इतना बड़ा ओहदा छोड़ दिया। तो ख्वाजा साहब एक मरतबा लखनऊ गए तो देखा कि शहर को बड़ा सजाया हुआ है, आरायशी दरवाजे लगे हुए हैं, जगह जगह झंडियां लगी हुई हैं, शहर को सजाया जा रहा है। पूछा कि भाई क्या वजह है, शहर को क्यों सजा रहे हो। वही ना, इंसान का नफ्स चमक दमक की तरफ माइल होता है, जाहिरी हुस्न व जमाल की तरफ माइल होता है, जाहिर की चीजों को पसंद करता है। पूछा कि ये किस लिए शहर को सजाया जा रहा है, तो कहा जी वायसराय जो है वो आ रहा है। वायसराय कौन था, वो जो अंग्रेज की जानिब से बरतानिया का रोल था, बरतानिया की हुकूमत थी, उसकी जानिब से पूरे बर्रे सगीर पर जो हुक्मरान होता था वायसराय कहलाता था। तो वायसराय जो है दौरे पर आ रहा है, उसके इस्तकबाल के लिए सब तैयारी हो रही। अब अल्लाह वाले तो हर चीज से इबरत हासिल करते हैं ना, अपने नफ्स को सबक देते हैं कि नफ्स अगर इन चीजों के अंदर उलझ गया, उलझा दिया, नफ्स ने इन चीजों में अगर उलझा दिया तो क्या होगा, गफलत आ जाएगी, अल्लाह की याद से भूल हो जाएगी, अल्लाह से दूरी हो जाएगी। और आरिफ जो है अल्लाह की मार्फत रखने वाला, एक लम्हे की दूरी को बर्दाश्त नहीं करता। अल्लाह हमें भी अपनी मार्फत अता फरमा दे। उसकी जिंदगी में वो लम्हा बड़ा शाक होता है, बड़ा भारी होता है, जब उसे इस बात का एहसास हो गया अल्लाह से कोई दूरी हो गई, कोई ऐसा काम किया, कोई ऐसा कलाम किया कि जिससे अपने रब से दूरी हो गई, वो जिंदगी में बड़ा भारी होता है, बड़ा शाक होता है। इस चीज को बर्दाश्त नहीं करता कि अपने मौला से दूरी हो जाए, अपने महबूब से दूरी हो जाए, नहीं। तो फौरन अपने नफ्स से मुकालमा किया, क्या कहा अपने नफ्स को, शायर थे ना और फितरी शायर थे। कहा कि रंग रलियों पे जमाने की ना जाना ऐ दिल, इस जमाने की रंग रलियां है ना, ये फूल पत्तियां, आरायशी दरवाजे, ये झंडियां, झंडे, सजावट, बनावट। तो कहा कि रंग रलियों पे जमाने की ना जाना ऐ दिल, ये तो खिजा है जो बंदाजे बहार आई, ये तो खिजा है जो बंदाजे बहार आई है, इसे धोखे में ना आना, ये खिजा है, अंदाज इसने बहार का लिया हुआ है, कि जैसे कागज के फूल हैं, देखने में तो बड़े खुशनुमा मालूम होते हैं लेकिन उसके अंदर खुशबू नहीं होती। तो अंदाज तो बहार का लिया हुआ है लेकिन है ये खिजा। असल बहार तो इंसान के दिल के अंदर होती है, जब अल्लाह की मोहब्बत दिल में होती है, अल्लाह का खौफ दिल में होता है। और ये मरजल बहरैन है, खौफ और मोहब्बत के दरिया दिल के अंदर चल रहे होते हैं, कभी उसे मोहब्बत तड़पाती है, कभी उसे अल्लाह का खौफ तड़पाता है, और इस मोहब्बत और खौफ के साथ वो जिंदगी की गाड़ी को लेके चलता है। अल्लाह नसीब फरमा दे, अल्लाह से मांगना चाहिए। तो मैं यह कह रहा था कि अपने अपने नफ्स से मुकालमा करना चाहिए। ये जो फरमाया ना कि मुजाहिद वो है कि जिसने अल्लाह की इताअत और इबादत में अपने नफ्स से जिहाद किया, ये नहीं कि जो नफ्स ने कहा वो पूरा कर दिया, नफ्स की इताअत के ताबे जिंदगी को बना लिया, नहीं, इसकी मुखालफत करनी है, इसकी ख्वाहिश को पामाल करना है, क्योंकि ये अल्लाह से दूर करने वाला है। इसे कहा गया मारे आसीन है, यह आसीन का सांप है और ये अंदर का दुश्मन है, ये बाहर का दुश्मन नहीं है। और जो अंदर का दुश्मन हो वो ज्यादा खतरनाक होता है,
इसलिए अपने नफ्स से हर वक्त होशियार रहना चाहिए, चौकन्ना रहना चाहिए, ना मालूम कब गफलत आए और ये डर से। पहले भी मैंने वाकया अर्ज किया कि एक नौजवान तालिब इलम था, जंगल में झोंपड़ी डाल के रहता था। एक मर्तबा उस इलाके की शहजादी शिकार के लिए निकली, रास्ता भूल गई। जंगल में घूमते घूमते रात हो गई। उसे दूर से झोपड़ी में रोशनी नजर आई, चिराग जल रहा था। वो रोशनी लेकर चली आई, देखा कि एक नौजवान तालिब इल्म है। उसने कहा कि जी मैं तो रास्ता भूल गई, मैं रात गुजारना चाहती हूं। इसने कहा जी बहुत अच्छा, अपना बिस्तर छोड़ दिया, झोंपड़ी के अंदर था, बिस्तर छोड़ दिया। कहा कि तुम बिस्तर पे आराम कर लो, खुद किताब लेके चिराग के पास बैठ गया। अब जंगल की अंधेरी रात है, जंगल की तन्हाई है। अब एक नौजवान लड़का और एक नौजवान लड़की उस तन्हाई के अंदर, उस अंधेरी रात में कोई और मौजूद ना हो, फिर इंसान के नफ्स को शरारत सूझती है। अब वो खौफ के मारे उस लड़की को भी, शहजादी को भी नींद नहीं आती। ये नौजवान किताब लेके चिराग के सामने बैठा है और वो शहजादी देखती है कि हर थोड़ी देर के बाद ये अपनी उंगली को चिराग की लौ पर लेके जाता है, फिर हटा लेता है। फिर कुछ देर के बाद चिराग की लौ पर लेकर जाता है, फिर हटा लेता है। सारी रात इसी कश्मकश में गुजर गई, इसे भी नींद नहीं आई और वो सारी रात ये काम करता रहा। हर थोड़ी देर के बाद अपनी उंगली चिराग की लौ पे ले जाता था। जब दिन निकला, सुबह हुई, तो शहजादी ने कहा कि भाई डर के मारे, खौफ के मारे नींद तो मुझे भी नहीं आई। लेकिन ये माजरा समझ में नहीं आया कि सारी रात तो अपनी उंगली को चिराग की लौ पर ले जाते थे, फिर हटा लेते थे, फिर ले जाते थे, फिर हटा लेते थे, ये क्या चक्कर था। कहने लगा कि जब तुम मेरी झोपड़ी में आई तो जंगल की तन्हाई है, अंधेरी रात है, कोई भी मौजूद नहीं है। अब ऐसे में इंसान को क्या चीज बचा सकती है, ऐसे में सिवाय अल्लाह के खौफ के और कोई चीज नहीं बचा सकती। ऐसे में अल्लाह के इस्तेहजार के कि अल्लाह मौजूद है, अल्लाह देख रहा है, कोई चीज उसको नहीं बचा सकती, कि यहां पर अल्लाह के खौफ को भी इख्तियार करे, उसके अजाबों को सोचे और इस बात का मुराकबा करना चाहिए, अल्लाह मौजूद है, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह हाजिरी, अल्लाह नाजिरी, अल्लाह माई, मुराकबा एहसानी। इस नौजवान ने कहा कि मेरा नफ्स गुनाह का तकाजा करता था, तो मैं अपने नफ्स से कहता था। यह है मुकालमा, अपने आप से मुकालमा। आज हम अपने आप से मुकालमा नहीं करते। मैं अपने नफ्स से यह कहता था कि यह चिराग की जो लौ है ना, ये आग, तो ये जहन्नुम की आग से 70 गुना कम है, 69 दर्जे कम है, तू इस आग को बर्दाश्त कर ले, मैं गुनाह कर लूंगा। और अगर तू इस आग को बर्दाश्त नहीं कर सकता तो फिर जहन्नुम की आग को कैसे बर्दाश्त करेगा। तो जब वो तकाजा पैदा होता, मैं अपनी उंगली को चिराग की लौ पर ले जाता, उसकी तपिश आती, नफ्स कहता कि नहीं नहीं नहीं, मैंने गुनाह नहीं करना, क्योंकि उसको बर्दाश्त नहीं कर पाता। फिर वही कैफियत पैदा होती, फिर मैं यही करता। सारी रात इस कश्मकश में गुजार दी, किस तरह नफ्स से लड़ते हुए गुजार दी, ख्वाहिश से लड़ते हुए गुजार दी, ख्वाहिश को अपने ऊपर गालिब नहीं होने दिया, उस शहवत को अपने ऊपर गालिब नहीं होने दिया। अल्लाह का बंदा तो बना रहा, लेकिन शहवत का और नफ्स का बंदा नहीं बना। और जब बंदा इस दर्जे का तख्वा इख्तियार करता है, अल्लाह उस तख्वे का सिला भी जरूर अदा करता है। किसी का तख्वा अल्लाह के यहां रायगा नहीं जाता, अल्लाह उसका सिला जरूर देता है। कि वो शहजादी सुबह हुई, ढूंढते ढूंढते बादशाह के कारिंदे पहुंच गए। शहजादी जब अपने महल में पहुंची, उसने अपने बाप से कहा कि जी आपने मेरी शादी तो करनी है, लेकिन ऐसा नौजवान सौले है, मैं चाहती हूं कि मेरी शादी इससे कर दी जाए। और बादशाह ने शहजादी की शादी उस नौजवान से कर दी जो गरीब था, नेक था, और मुस्तकबिल में बादशाह वही नौजवान बन गए। ये तकवा की बदौलत दुनिया के अंदर इनाम है और आखरत का जो इनाम है
उसका तो इंसान तस्वुर भी नहीं कर सकता कि वो इनाम अल्लाह क्या देने वाला है, उसका तो तस्वुर भी नहीं कर सकता। तो मुजाहिद की तारीफ अल्लाह के हबीब ने बयान फरमाई कि मुजाहिद वो है कि जो अल्लाह की ताअत और इबादत में अपने नफ्स से जिहाद करे, यानी अपने नफ्स से लड़े और इसकी मुखालिफत करे। अल्लाह हमें इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نستعينك على طاعتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما اپنی مرضیات پہ چلنا آسان فرما نا مرضیات سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ اپنا دھن اور دھیان نصیب فرما اپنی ذات عالی کا استحضار نصیب فرما نفس اور شیطان کے مقائد سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما اصلاح کا صحیح فکر یا اللہ ہمیں عطا فرما یا اللہ دنیا مردار کی مذمت کو دلوں میں ڈال دے آخرت کی فکر کو دلوں میں بیدار فرما دے اے اللہ مرنے سے پہلے اس کی تیاری کا اہتمام کرنے والا بنا اے اللہ زندگی بھی نیکی اور طاعت والی عطا فرما اور موت بھی اپنے ذکر اور استحضار والی عطا فرما بری موت سے ناگہانی موت سے حادثاتی موت سے یا اللہ حفاظت فرما یا اللہ ہماری قبروں کو جنت کا باغ بنا یا اللہ قبر کی تنگی سے اندھیرے سے عذاب سے حفاظت فرما یا اللہ میدان حشر کی ذلت اور رسوائی سے بچا یا اللہ جیسے یہاں ستاری فرمائی وہاں بھی ستاری فرما نہ یہاں رسوا فرما نہ وہاں رسوا فرما یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما آپ کی شفاعت سے جنت کا ٹھکانہ عطا فرما یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو از غیب پورا فرما سب کی حاجات کو پورا فرما پریشانیوں کو دور فرما بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما یا اللہ سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما رزق حلال عطا فرما آسان عطا فرما برکت والا عطا فرما یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا اولاد کا محتاج نہ بنا استحق خجار کا دست نگر نہ بنا رزق ظاہر بھی عطا فرما رزق باطن بھی عطا فرما یا اللہ ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو فتح فرما اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا یا اللہ ایمان کی ترقی اعضا کی سلامتی عطا فرما ہر محتاجی معذوری سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما اس ملک کو امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا یا اللہ ہر قسمی بد امنی بے چینی بے سکونی کو دور فرما اس ملک میں معاشی معاشرتی اخلاقی
इस्तेहकाम अता फरमा। या अल्लाह महंगाई के गिरानी के आज़ाब से नजात अता फरमा। सबके गुजर बसर को आसान फरमा। सबके सफ़ेद पोशी के भरम को कायम फरमा। किसी को मखलूक के आगे रुसवा न फरमा। मखलूक के आगे सवाल की जिल्लत से बचा। या अल्लाह इज्जत आबरू वाली ज़िंदगी अता फरमा। सत्तारियत वाली ज़िंदगी अता फरमा। या अल्लाह सबके घरों में खुशियाँ अता फरमा। नेमतें बरकतें अता फरमा। या अल्लाह घर के माहौल को जन्नत का नमूना बना। आपस में मोहब्बत उल्फत पैदा फरमा। नफरत को अदावत को दूर फरमा। सबकी औलादों को या अल्लाह नेक सालेह बना। आंखों की ठंडक बना। वालिदैन के लिए राहत का जरिया बना। वालिदैन को औलाद की खुशियां देखना नसीब फरमा। या अल्लाह हमारी इस मस्जिद की तामीर और तौसी के मरहले को आसान फरमा। ऐ अल्लाह अपने गैब के ख़जानों से इसकी अदायगी का इंतज़ाम फरमा। मुस्तकबिल के या अल्लाह तमाम कामों में या अल्लाह आसानी फरमा। कामयाबी अता फरमा। हर किस्म की रुकावटों से महफूज फरमा। अपने मुखलिसीन बंदों के कुलूब को मुतवज्जे फरमा। ऐ अल्लाह जो इसके साथ तआवुन करने वाले मुआविनीन हैं, या अल्लाह अपने गैब के ख़जानों से उन्हें अता फरमा। दारैन की नेमतें भलाइयाँ उन्हें अता फरमा। या अल्लाह बे औलादों को नेक साले औलाद अता फरमा। जो बा औलाद हैं उनकी औलाद को आंखों की ठंडक बना। जो औलाद नरीना चाहते हैं नेक साले बेटे अता फरमा। या अल्लाह जो बच्चे बच्चियां बे निकाहे बैठे हैं उनके लिए निबाह वाले जोड़ के रिश्ते अता फरमा। तमाम वालिदैन को इस फरीजे से सुरुखदोश फरमा। वालिदैन की आंखों को ठंडक और राहत अता फरमा। या अल्लाह अपनी रहमतों का बरकतों का राहतों का नुजूल फरमा। रहमतों को दूर फरमा। या अल्लाह हमें आफियत दारैन अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु व सल्लल्लाहु तआला व सल्लम अला नबी करीम आमीन बिरहमतिक या